हाय व्यूअर्स, आप देख रहे हैं समर ब्यूटी टिप्स और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कि बहुत ही आसान रेमेडी। अगर आपको नाक से या गले से रेशा बहता है और आपको खांसी है, ज़ुकाम है, नज़ला है, ये इन तमाम चीज़ों को जल्द से जल्द ख़त्म कर देगी। और जिस तरह से सर्दियाँ आ रही हैं, बच्चों को, बड़ों को ज़ुकाम और खांसी हो जाती है और आप दवाइयों पर बेतहाशा पैसा जो है वो खर्च कर रहे होते हैं, एंटीबायोटिक्स ले रहे होते हैं, एंटीसेप्टिक्स मेडिसिन यूज़ कर रहे होते हैं, लेकिन आपको आराम नहीं आ रहा होता। तो इसके लिए हम एक बहुत ही बेहतरीन रेमेडी लेकर आए हैं। इसमें सिर्फ 2 चीज़ों का इस्तेमाल होना है और बहुत ही आसान रेमेडी है। तो व्यूअर्स, चलते हैं आज की रेमेडी की तरफ। व्यूअर्स, इसके लिए आपको चाहिए बादाम और छुआरे। बादाम जो हैं वो आपने लेनी है 11 बादाम की गिरियाँ ले लेनी हैं और उसको तवे के ऊपर सेक लेना, तवे के ऊपर डाल देना है और आहिस्ता आहिस्ता उसको हिलाते रहना है। 10 से 15 मिनट तक आपने उसको सेकते रहना है, तवे के ऊपर रखे। वो करकरे से हो जाएंगे, करारे से हो जाएंगे तो आपने उनको उतार लेना है। फिर आपने लेने हैं छुआरे, 4 अदद छुआरे ले लेने हैं, उनको तवे के ऊपर डाल देना है और उनको अच्छे से हिलाते रहना है और गर्म करते रहना। आपने ऑयल वगैरह का बिल्कुल यूज़ नहीं करना, सिंपल तवे को चूल्हा जला के तवा रख देना और उसके ऊपर बादाम और छुआरे जो हैं आपने सेकते रहना। उसको भी आपने 10 से 15 मिनट अच्छे से सेक लेने हैं और उतार लेने हैं। तो व्यूअर्स, अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसको यूज़ किस तरह से करना है। तो व्यूअर्स, रात को सोने से पहले इन बादाम और छुआरों को आपने खा लेना है और खाने के बाद सो जाना है। सबसे अहम बात यह कि आपने इसके बाद पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, आपने पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। आपने सो जाना है और सुबह उठ के आपने नाश्ता ही करना है। आई होप व्यूअर्स, आपको मेरी ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप इसको ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू सो मच।